Experience the sound check with 3 frequencies. Kick frequencies. High frequencies. Low frequencies. मैं कैलाश का रहने वाला मेरा नाम यहाँ पर जो अभी सबसे ज़्यादा हाई सुनाई दे रहा था आपको, वो सुनाई दे रहा था इससे। ये हमारा नया बटरफ्लाई मॉडल है। इसको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज करवा के कलर भी करवा सकते हैं। अब जैकेट पहनो, बाइक निकालो, गोवा जाओ। यहाँ पर बेस हमारा अपडेट हो चुका है और यहाँ पर इस बार लगने वाला है, ये देखो, TSD 1800 वाट 451। ठीक है, तो ये बेस का डिज़ाइन पूरा अलग है, जो कि 15 तारीख को आपको सुनने को मिलेगा। आज तो 14 तारीख, आपको 15 तारीख को सुनने को मिलेगा ये वाला बेस एक्सपो में। यहाँ पे अभी बटरफ्लाई डालेंगे, बाकी सब वैसा का वैसा ही रहेगा। बस ये कुछ अपडेट था, मैं सोचा कि इस वीडियो में डाल देते हैं। ठीक है, और फिलहाल यहाँ पर पानी गिरने वाला था, इसलिए पूरा सिस्टम को बंद कर दिया गया था। जैसे ही 5 बजा वैसे ही। तो आई होप आपको आज की वीडियो, आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। यहाँ था पूरा कंसोल। ठीक है, तो मिलते हैं जल्दी से जल्दी। इसका साउंड चेक आपको मैं शॉर्ट्स में डाल दूँगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और कुछ ये है अपडेट अभी। तो मिलते हैं जल्दी से जल्दी नए व्लॉग में। ठीक है, तब तक के लिए बाय। बूम बाम।